दोस्तों मैं कफ़ ड्रॉप्स, मेरा थोड़ा गला सेंसिटिव है, मौसम वगैरह बदलता है, कुछ स्पाइसी खा लो तो दिक्कत होती है, तो मेरे को फ्रीक्वेंटली ज़रूरत पड़ती है। वैसे मैंने काफ़ी कफ़ ड्रॉप्स ट्राई करी हैं अलग अलग तरीके की, पर ये ना दोस्तों टाटा 1 mg का तेजस्वी करके एक आता है, ये आयुर्वेदिक है पहली बात तो, और दूसरा इसका इट्स अ फार बेटर डील दैन नॉट जस्ट इन मनी बट टेस्ट एंड इफेक्टिवनेस इज़ फार बेटर दैन एनी अदर ब्रांड। तो अगर आप ये इस तरीके की आपको ना कफ़ ड्रॉप्स की ज़रूरत पड़ती है तो आई वुड डेफिनेटली रिकमेंड गो फॉर दिस। दीज आर रियली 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 ग्रेट। आपको इनकी ऑनलाइन एंड ऑफलाइन स्टोर दोनों अवेलेबल है, दोनों पे मिल जाएगी।